नमस्कार दोस्तों। लहसुन हम सभी के घरों में आसानी से मिल जाता है और हम सब इसका रोज़ाना सेवन भी करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमेशा निरोग जीवन जीने के लिए लहसुन का सेवन कैसे किया जाना चाहिए? अगर नहीं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, एक्सपर्ट्स के मुताबिक दुनिया भर में सबसे ज़्यादा लोगों की मौत का कारण कैंसर, उच्च रक्तचाप, हार्ट अटैक जैसी बीमारियां हैं। ऐसे में लहसुन का सुबह खाली पेट नियमित रूप से सेवन इन बीमारियों के खतरे को कम करता है और आप लंबे समय तक स्वस्थ जीवन जी सकते हैं। दोस्तों, आजकल के गलत खान पान और प्रदूषण के कारण हमारे शरीर में कई ऐसे तरह के पदार्थ होते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए हानिकारक होते हैं और कई गंभीर बीमारियों का कारण बन सकते हैं। दोस्तों, ऐसे में आप रोज़ाना सुबह 2 से 3 कली कच्चे लहसुन का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सल्फर अच्छी मात्रा में पाया जाता है जो कि हमारे शरीर में मौजूद विषैले पदार्थों को बाहर निकालता है और हमारे शरीर की सफाई करता है। दोस्तों, लहसुन का इस्तेमाल हम पुराने समय से बुखार, खांसी और जुकाम जैसी समस्याओं में करते आ रहे हैं। हाल ही में हुए एक शोध के अनुसार ये बात सामने आई है कि लहसुन में बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं जो हार्ट अटैक, कैंसर, उच्च रक्तचाप जैसी गंभीर बीमारियों से हमारा बचाव करने में सहायक होते हैं। दोस्तों, आजकल उच्च रक्तचाप की समस्या होना आम बात है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसी बीमारियां हो जाती है। ऐसे में लहसुन का खाली पेट नियमित रूप से सेवन करना लाभदायक होता है। लहसुन में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट गुण हमारे कोलेस्ट्रॉल को हमेशा नियंत्रित रखने में मददगार होता है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं कोई नई वीडियोस अपलोड करूं तो आपको तुरंत जानकारी मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में।